Hello friends, I am Akwinder Kaur, your phonic guide. So today we will learn short and long sound of O. Students जो हैं वो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं इस साउंड में. उन्हें लगता है कि ये दोनों साउंड सेम है. नो, ये दोनों साउंड सेम नहीं है. ये साउंड शॉर्ट है और ये साउंड जो है वो ओ की लॉन्ग है. तो पहले हम ये सीखेंगे इनको बोलना कैसे, इन साउंड को. तो पहले हम सीखते हैं शॉर्ट साउंड ओ की कैसे बोली जाती है. तो जैसे हिंदी में, मैं आपको हिंदी का एग्जांपल दूंगी. जैसे हिंदी में हम डॉक्टर में ओ का यूज करते हैं, वही सेम साउंड जो है वो शॉर्ट ओ की साउंड है इंग्लिश में. और इसको बोलते वक्त हमारे लिप्स जो है वो थोड़ा वाइड ओपन होते हैं, जैसे ओ ओ. ठीक है. और अब हम सीखते हैं लॉन्ग ओ साउंड. लॉन्ग ओ साउंड को जब हम प्रोनाउंस करते हैं उसमें हमारे लिप्स जो है वो कम खुलते हैं. ओ ओ. नाउ फील द डिफरेंस. ओ ओ ओ ओ. Okay, so let's see few examples like got, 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 rod, rod, hop, hop, doll, doll. Okay, so I have written all these words in Hindi as well, so that those who are not able to understand IPA they can understand in Hindi. Okay, so now let's read the long sound. As we have learned that how we pronounce show long O sound, O. So like got, caught, rod, hop, doll, doll. Okay, so thank you so much for watching the video. Hope you understand the concept. Thank you so much.